ये 315 mm में 315। ये 10 नंबर आर्ड है फुल करंट में 315 पे। स्लो करें 250। ये 150 हो गया, 150 के ऊपर फुल स्लो कर दें। ये फुल स्लो के ऊपर 10 नंबर आर्ड। सर बंद कर दो। ठीक है 12 नंबर आर्ड दिखाएं। मैं क्या नहीं सर। जी सर। तेज करें। ये फुल के ऊपर बिल्कुल स्लो। बारह नंबर आर्ड फुल के ऊपर था, फुल स्लो करें। ये फुल स्लो के ऊपर